हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आजकल कफ एंड कोल्ड का सीज़न चल रहा है। हर किसी को जुकाम के सिम्टम आ रहे हैं, गले में दर्द हो रहा है। ऐसी एक्यूट कंडीशंस में होम्योपैथिक बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर किसी के गले में दर्द है, निगलने में परेशानी हो रही है, साथ में खांसी भी हो रही है, नाक से भी पानी आ रहा है, सर में भी दर्द है और ये सब सडन हुआ है, ऐसे केसेस में बेलाडोना 30 बहुत ही अच्छा काम करती है। इसकी 2-2 बूंदें डायरेक्ट जीभ पर लेने से दिन में 3 बार आपको काफ़ी आराम मिलेगा। जितना हो सके आप अपने होम्योपैथिक डॉक्टर के साथ कंसल्ट करके ही दवाई लें। आप हमारे साथ भी कंसल्ट कर सकते हैं हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर, ऑनलाइन और ऑफलाइन। थैंक यू।